रेस दे। ठीक है फ्रेंड, आवाज़ बिल्कुल ओके है, कोई इसमें कड़कड़ नहीं, कोई इसमें इंजन में मिसिंग नहीं, एक साथ टिक के चल रहा है इंजन। हेलो फ्रेंड, कैसे हो? तो फ्रेंड ये देख सकते हो, ये है फोर्ड की फीको गाड़ी। इस गाड़ी में प्रॉब्लम है कि ये गाड़ी इंजन इसका मिस कर रहा है, एक नंबर इसका सिलेंडर मिस कर रहा है कोई ना कोई। तो आपको दिखाते हैं इसकी गाड़ी की स्लिप मार के। ठीक है फ्रेंड, ये है फोर्ड की फीको गाड़ी। ये चली है 94,000 किलोमीटर चली है। ठीक है फ्रेंड, 94,000। तो इसका हमने एयर फिल्टर वगैरह खोला हुआ, ऊपर से गाड़ी को चेक कर रहे थे। ये डीजल इंजन है, तो दिखाते हैं आपको मार के इसकी सेल्फ। हमारी वजह सेल्फ हो सेल्फ मारी, तो देखना फ्रेंड ये गाड़ी मिस कर रही है। ठीक है फ्रेंड, अरे इसे स्टार्ट कर, बंद कर गई, फिर स्टार्ट करते हैं फ्रेंड। ऑलरेडी रेस चल चल दे रेस, छड़ के दे रेस चल। ठीक है फ्रेंड, इधर इनोवा भी स्टार्ट खड़ी है, इस करके आवाज़ का क्लियर नहीं आ रही है, बट गाड़ी मिस कर रही है। तो दिखाते हैं आपको। देखो ये इसमें माल फंक्शन लाइट भी आ रही है, ब्लिंक कर रही है। तो मैंने फोर्ड पर एक स्कैनर कनेक्ट किया हुआ है, करते हैं ऑटोमेटिकली सर्च। ओके ठीक है, फीको पर चलते हैं। फीको गाड़ी हमारी, यस। पीसीएम पर चलते हैं, पावर कंट्रोल मॉड्यूल, एंटर। तो इसकी अब प्रॉब्लम चेक करते हैं, क्यों ये मिस कर रही है, क्या इसमें फॉल्ट है। हमने तो इसकी प्रॉब्लम चेक कर ली है, आपको भी दिखाते हैं। ठीक है फ्रेंड, तो आपको सीधा स्कैनर में दिखाते हैं पहले तो फॉल्ट कोड। ठीक है फ्रेंड, रीड फॉल्ट कोड करते हैं, नीचे करने ऑप्शन पर सेलेक्ट करना है। ये देखो गाड़ी मिस कर रही है, ये देखो। ठीक है फ्रेंड, ये तो मैप सेंसर के मास एयर फ्लो सेंसर के फॉल्ट आ गया, ये भी उसका एयर मास सेंसर का आ गया। और ये मेन फॉल्ट जो जिस करके गाड़ी मिस कर रही है वो है ये P0203 इंजेक्टर 3 सर्किट एरर। ठीक है फ्रेंड, ये कारण करके ये गाड़ी मिस कर रही है। ठीक है फ्रेंड, बाकी EGR का फॉल्ट है, उसकी कोई प्रॉब्लम नहीं, जो अपनी मेन प्रॉब्लम है ये मिस कर रही है। तो क्लियर करते हैं इसको, यस। ठीक है, गाड़ी स्लो हो गई। ठीक है, नो DTC। ठीक है फ्रेंड, उधर लाइट भी चली गई है, तो रेस देते हैं। ठीक है फ्रेंड, ये लाइट आ गई इसकी माल फंक्शन की। तो फिर कोड क्लियर देखते हैं, स्कैन करते हैं गाड़ी को। ठीक है फ्रेंड, ये 3 नंबर इंजेक्टर का फॉल्ट बना दिया, ये इंजेक्टर 3 नंबर का शॉर्ट हो गया है। तो मैं आपको दिखाता हूँ बाहर चलकर। तो ठीक है फ्रेंड, मैं आपको एक जानकारी देता हूँ। इसका 3 नंबर का इंजेक्टर, 1 नंबर इंजेक्टर इसका इधर की साइड से शुरू होता है। 1 नंबर, 2 नंबर, 1 नंबर, 2 नंबर, 3 नंबर, 4 नंबर। तो ठीक है फ्रेंड, हमारे ये 3 नंबर इंजेक्टर में फॉल्ट है, इधर से 1 नंबर शुरू होता है इनका। ठीक है फ्रेंड, तो कैप्टर फ्रेंड 3 नंबर का इंजेक्टर निकालते हैं, कैपलर, कोई फर्क नहीं पड़ेगा इसको। ठीक है फ्रेंड, कोई फर्क नहीं पड़ा इंजन को। अब लगाते हैं, ठीक है, कोई फर्क नहीं पड़ा। ठीक है फ्रेंड, अब 1 नंबर का निकालते हैं, 1 नंबर का निकालते हैं फ्रेंड। बहुत बैड है। तो देखना फ्रेंड, कोई फर्क नहीं पड़ता इसको एक प्लग निकालने पर। 1 नंबर का निकालने से फर्क पड़ेगा इसको, इंजन मिस करने लग जाएगा। और ये देखो लगा, एक बार कोड क्लियर करना पड़ेगा उधर से, ये निकालना फिर। ठीक है कि फ्रेंड, कोई फर्क नहीं पड़ा, छोड़ो। एक बार टैब में दिखाते हैं आपको इसमें क्या प्रॉब्लम, कैसे कैसे फॉल्ट बनता है। अगर 3 नंबर का निकालते हैं तो फॉल्ट और बनेगा। ठीक है फ्रेंड, आप देख सकते P0203 बना है,
क्लियर करना, क्लियर करते हैं एक बार। यस, अभी सभी प्लग लगे हुए हैं। ठीक है फ्रेंड, कोई फॉल्ट नहीं। ठीक है फ्रेंड, कोई फॉल्ट नहीं। अब 3 नंबर का निकालते हैं तो इसमें फॉल्ट और बनेगा कैपलर निकालने पर। कट भी पहले 203 कोड आ रहा था, अब कोई कोड और बनेगा, ओपन सर्किट बनेगा। बैक करके कर। ठीक है फ्रेंड, अब इंजेक्टर सर्किट ओपन फॉल्ट बना दिया इसने। पहले ये 203 कोड बना रही थी। तो ठीक है फ्रेंड, ये प्रॉब्लम है जो इसके 3 नंबर इंजेक्टर में फॉल्ट है। इसका इंजेक्टर शॉर्ट हो गया है, तो ये इंजेक्टर शॉर्ट हो गया है। तो ठीक है फ्रेंड, इसका 3 नंबर वाला इंजेक्टर इसका शॉर्ट हो गया है, तो इस करके गाड़ी मिस कर रही है और इसमें ये माल फंक्शन की लाइट आ रही है। तो अब लगे इसका 3 नंबर का इंजेक्टर खोलने। ठीक है फ्रेंड, तो शॉर्ट का फॉल्ट और होता है। ठीक है फ्रेंड, देखा ही आपने, ओपन सर्किट का फॉल्ट कोई और होता है। अगर तार वगैरह टूट जाए तो वो फॉल्ट कोई और आएगा। अब ये शॉर्ट है इंजेक्टर, इसका फॉल्ट अब और आ रहा है। ठीक है फ्रेंड, 203 आ रहा है, P0 203 कोड आ रहा है। तो ठीक है फ्रेंड, तो इसमें प्रॉब्लम है इंजेक्टर में। खोल के इसका इंजेक्टर भेजते हैं सर्विस के लिए, तो फिर आपको दिखाते हैं इसका आगे की वीडियो। तो खोलते हैं इसका ऊपर से ये टैप कवर वगैरह खोलना पड़ेगा इसका, मैनीफोल्ड वगैरह आगे से नाड़। तो फिर खोलते हैं इसका टैप कवर। लो भी टैप करो पट लिया दोस्तों, फिटिंग दी सारी खोल लिया। तो हुण लगे 3 नंबर का इंजेक्टर बाहर कढ़न। 3 नंबर का इंजेक्टर ये वाला वा। ठीक है दोस्तों, टैप करो इहदा पटना पैंदा, काफ़ी खोल खलिया करना पैंदा। बाकी ले लैंड का इंजन कर रहे हैं अशोक ले लैंड दोस्त। इसकी वीडियो अपलोड की हुई है मैं फुल, वो भी तुम जाके देख सकते हैं। इंजन ओवरहाल से अशोक ले लैंड दोस्त की। ये हम इंजेक्टर 3 नंबर का शॉर्ट अंदरों, ये इंजेक्टर शॉर्ट है, तो इन्हों आप भेजते हैं सर्विस के लिए। ठीक है दोस्तों, आ रहा इंजेक्टर 3 नंबर का कॉन्टिनल के इंजेक्टर होंगे दोस्तों। ठीक है, कॉन्टिनल तो अंदरों ये बॉडी वगैरह की शॉर्ट हो चुकी है, सेंसर का शॉर्ट हो चुका है। तो ये हम आप भेजांगे सर्विस के लिए, तो फिर तुहानूं दिखाउणे कितना खर्चा आया पुछांगे कस्टमर को। चलो भी तो फ्रेंड, इसका इंजेक्टर हमने ले आंदा है। तो जो इंजेक्टर पहले वाला था वो इंजेक्टर इसका रिपेयर नहीं हुआ, पूरा डेड था। ठीक है फ्रेंड, हमने मशीन पर इसको चेक करवाया तो पूरा डेड था। तो वो कहता ये बनने वाला नहीं, तो इस करके हमने सेकंड हैंड इंजेक्टर इसका मंगवा लिया है। इसका सेकंड इंजेक्टर ये रहा है फ्रेंड। ठीक है, तो ये मशीन पर भी चेक करवा दिया उन्होंने, चेक करके पूरा अच्छी तरह से तसल्ली करके इसका दिया है। तो ये इंजेक्टर बिल्कुल ओके है। तो नई कॉपर की वाशर लगाएंगे। ठीक है फ्रेंड, पुरानी वाली निकाल देंगे। और ये हमें मिल गया है। तो बाकी इसका प्राइस बताते हैं आपको वीडियो के लास्ट में कितने का मिला है। ठीक है फ्रेंड, ये इंजन से खुलवा कर लेके आंदा है, पूरा फोर्ड फिगो का इंजन था उसमें निकाल के ले आंदा है। तो ये कॉन्टिनल का इंजेक्टर होता है। ठीक है फ्रेंड, तो ठीक है फ्रेंड, करते हैं इसको फिट। तो देखते हैं इसकी स्टार्टिंग, और जो मिसिंग कर रहा था इंजन पहले, अब देखते हैं अब कर रहा है या नहीं कर रहा। और फॉल्ट कोड जो बना रही थी गाड़ी वो भी देखेंगे। ठीक है फ्रेंड, तो इसको करते हैं फिट। और ये साथ में एक बुश होता है, अगर ये बुश ना हो तो इसकी ये कॉपर की वाशल पूरी लीक करती रहती है। तो ये बुश का पूरा ध्यान रखना होता है। ठीक है फ्रेंड, नहीं तो इसमें होल में ये प्ले देती रहती है इंजेक्टर। तो लगाते हैं इसको। तो ठीक है फ्रेंड, करते हैं इंजेक्टर फिट। ये इसकी ब्रैकेट है। तो ठीक है फ्रेंड, तो ये इसका 13 नंबर का बोल्ट और नई कॉपर वाशल और ग्रीस लाइन, थोड़ी सी ग्रीस लगाएंगे। ठीक है फ्रेंड, इधर से होल पूरा साफ है। अभी थोड़ी सी ग्रीस, थोड़ी सी बहुत ज़्यादा पार है। तो ठीक है फ्रेंड, इंजेक्टर टाइट हो गया। अब इसकी निकालती हैं एयर। चल भी मार दे बस। डीजल इसमें आ गया फ्रेंड। बैटरी इसकी डाउन है, बैटरी साथ में लगाते हैं। तो पाइप को करते हैं टाइट।
बैटरी को लगा के स्टार्ट करते हैं। चल भी लिया, 2 दिन हो गए खड़ी गाड़ी को, इंजेक्टर इसका मिला नहीं। तो ठीक है फ्रेंड, काम तो कुछ थोड़ा ही है इसका, बट खोलने का काम ज़्यादा है इंजेक्टर इसका। पंप वम्प इसका भारी है पूरा। तो ठीक है फ्रेंड, इंजेक्टर पाइप भी इसका टाइट हो गया, तो ये रिटर्न पाइप पहले लगा लेना। ठीक है फ्रेंड, ये भी हमने लगा लिया, पहले हमने लगाया नहीं, दिमाग में नहीं रहा, तो अब इसका लगा दिया खोल के। तो इसकी इंजेक्टर की एयर भी निकल गई है, तो अब मार के देखते हैं सेल्फ इसकी। चल भाई मार। ठीक है फ्रेंड, अब ओके है। फिर मार बंद करके। ठीक है, इंजेक्टर का टेम्पर निकाल के देखते हैं काम करता है कि नहीं करता। कंटिन्यू। ठीक है फ्रेंड, बस लगा दे, मिस करने लग गया। बंद करके मार, बंद करके मारना पड़ेगा। चल ओके बोला। फिर मार बंद करके। ठीक है ओके यार, हाँ बस ठीक है। तो ठीक है फ्रेंड, अब इसका जो इंजेक्टर 3 नंबर का काम नहीं कर रहा था वो बिल्कुल काम कर रहा है। ठीक है फ्रेंड, प्लग निकालने पर मिस कर रहा है। पहले तो प्लग निकालने पर प्लग लगाने पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। तो ठीक है फ्रेंड, ये एक बार क्लियर करके दिखाता हूँ आपको कोड। ठीक है फ्रेंड, कोड क्लियर हो गए, फिर मारते सेल्फ। ठीक है फ्रेंड, कोई गाड़ी में मिसिंग नहीं, लीवर एक जगह खड़ा है। तो फिर करता हूँ आपको कोड क्लियर, रिफ्रेश करके दिखाता हूँ। तो ठीक है फ्रेंड, ये एयर फिल्टर के कैपलर निकाले और ये फ्यूल टेम्परेचर का निकालो, इस करके ये फॉल्ट कोड आ रहा है। जो 3 नंबर सिलेंडर का आ रहा था वो बिल्कुल नहीं है अब। ठीक है फ्रेंड, तो ज़्यादा तेल बाहर फेंक रही है, तो करते हैं बंद इसका। तो ठीक है फ्रेंड, तो ठीक है फ्रेंड, ये अब बिल्कुल ओके हो गई है। इसका 3 नंबर का इंजेक्टर काम करने लग गया। अब इसका लगाते हैं टैबलेट कवर वगैरह, बाकी की सारी फिटिंग करके फिर आपको दिखाते हैं इसकी वीडियो लास्ट में एक बार। फिर इंजन की मिसिंग वगैरह तो आपको बताता हूँ वीडियो के लास्ट में इसका इंजेक्टर कितने का मिला है। ठीक है फ्रेंड, तो फ्रेंड इसकी पूरी फिटिंग हमने कर दी है, इंजेक्टर वगैरह का बिल्कुल ओके है, कोई लीकिंग वगैरह नहीं हो रही, सब कुछ इसका लग गया, टैबलेट वगैरह और एयर फिल्टर वगैरह सब कुछ लग गए। तो स्टार्टिंग बिल्कुल ओके है, इसकी टेस्ट ड्राइव भी हमने ले आंदी है, बिल्कुल ओके है, कोई मिसिंग नहीं, कोई इसमें फॉल्ट कोड नहीं बना रही। तो आपको दिखा दें एक बार फिर इसको स्टार्ट करके। काफ़ी अंधेरा हो गया है, काम ज़्यादा चल रहा है। तो ठीक है फ्रेंड, चल अभी 1 मिनट एक्स गाड़ी पीछे रेस दे रही है। चल हॉर्न मार से पीछे एक्सीलेटर दे रहा है इनोवा को। तो सारी फिटिंग फ्रेंड हो गई है, इसकी टेस्ट ड्राइव भी हमने ले दी है, बिल्कुल ओके है भाई इसका इंजेक्टर। तो आपको वीडियो बताता हूँ इसका कितने का मिला इंजेक्टर। चल भाई, ठीक है फ्रेंड, स्टार्टिंग बिल्कुल ओके हो गई है। रेस दे। ठीक है फ्रेंड, आवाज़ बिल्कुल ओके है, कोई इसमें कड़कड़ नहीं, कोई इसमें इंजन में मिसिंग नहीं, एक साथ टिक के चल रहा है इंजन। तो फॉल्ट कोड भी दिखाता हूँ, स्कैनर मैंने कनेक्ट किया हुआ है, कोई इसमें माल फंक्शन लाइट नहीं। तो करते हैं रीड फॉल्ट कोड। ठीक है फ्रेंड, एग्जॉस्ट ईजीआर वाल का फॉल्ट आ रहा है, ईजीआर वाल इसका ख़राब है, उसकी कोई प्रॉब्लम नहीं इससे। ठीक है फ्रेंड, ये भी क्लियर करते हैं। ठीक है फ्रेंड, नो डेट थी वो ईजीआर वाल इसका ख़राब है, इस करके वो फॉल्ट कोड आ रहा है। बाकी जो मेन पहले आपने देखा इंजेक्टर का फॉल्ट आ रहा था वो फॉल्ट बिल्कुल ओके है। देते हैं एक्सीलेटर। ठीक है फ्रेंड, कोई स्मोक नहीं,
फिर स्कैन करके दिखाता हूँ और नो डिटेल्स। ठीक है फ्रेंड, तो बिल्कुल ओके हो गई है ये फोर्ड की गाड़ी फिगो। तो ठीक है फ्रेंड, टेस्ट ड्राइव हमने इसकी ले दी, बिल्कुल ओके होगी गाड़ी। तो अब इसका मैं बताता हूँ, इसका जो इंजेक्टर मिला है, इंजेक्टर मिला हमें सेकंड हैंड 4000 रुपये का मिला है। ठीक है फ्रेंड, 4000 रुपये का। तो 4000 रुपये का इसका ओरिजिनल इंजन से खुलवा के लेके आता है फिगो का। तो 4000 का इंजेक्टर इसका मिला है। ठीक है फ्रेंड, तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। ठीक है फ्रेंड, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।